सब्सक्राइब कीजिए स्मार्ट लाइट को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल स्मार्ट लाइट पर। दोस्तों, आज स्मार्टफोन किसके पास नहीं है? सभी एक स्मार्टफोन का यूज करते हैं और कुछ देर के लिए अगर हम अपना स्मार्टफोन कहीं रखकर भूल जाते हैं तो हम बहुत परेशान हो जाते हैं और जब तक हमारा स्मार्टफोन हमें वापस नहीं मिल जाता हम चैन की सांस तक नहीं लेते हैं। दोस्तों, कभी कभी हमारी छोटी छोटी गलती के कारण हमारा स्मार्टफोन पानी में गिर जाता है। जी हाँ दोस्तों, हमारा स्मार्टफोन पानी में गिर जाता है या कभी कभी अनजाने में पानी हमारे स्मार्टफोन पर गिर जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको कई तरीके बताऊंगा जिससे हम सभी इस प्रॉब्लम से बड़ी आसानी से बच सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमें इस बात का ध्यान रखना है कि अगर हमारा स्मार्टफोन पानी में गिर जाए तो हमें सबसे पहले अपने स्मार्टफोन को स्विच ऑफ कर देना है। जी हाँ दोस्तों, स्विच ऑफ कर देना है। अगर हम अपने स्मार्टफोन को इस कंडीशन में स्विच ऑफ नहीं करेंगे तो हमारे मोबाइल में शॉर्ट सर्किट हो सकता है और हमारा मोबाइल पूरी तरीके से खराब हो सकता है। तो दोस्तों, इस बात का आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, उसके बाद हमें अपने स्मार्टफोन में से बैटरी, सिम कार्ड्स और मेमोरी कार्ड को बाहर निकाल लेना है। यदि हम इन्हें बाहर नहीं निकालेंगे तो हमारा सिम कार्ड, मेमोरी कार्ड और साथ ही साथ बैटरी भी खराब हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में बैटरी रिमूवेबल नहीं है तो आप अपने स्मार्टफोन में से सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड को बाहर निकाल लीजिए। दोस्तों, इसके बाद आप एक सूखा कपड़ा लीजिए और अपने सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड को साफ कर लीजिए। हाँ दोस्तों, पोंछ लीजिए। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि अगर आपके स्मार्टफोन में बैटरी रिमूवेबल नहीं है तो आप बैटरी को छोड़ दीजिए और सिम कार्ड, मेमोरी कार्ड को पोंछ लीजिए और फ़ोन को भी साथ साथ पोंछ लीजिए। अगर आपके फ़ोन में बैटरी रिमूवेबल है तो आप सिम कार्ड, मेमोरी कार्ड और साथ साथ बैटरी और स्मार्टफोन को भी अच्छी तरह से पोंछ लीजिए। दोस्तों, इसके बाद अगर आपके पास हेयर ड्रायर है जिसको हम बेसिकली अपने बाल को सुखाने के लिए यूज करते हैं तो आप अपने स्मार्टफोन को इस हेयर ड्रायर के जरिए अच्छे से सुखा सकते हैं। और यदि आपके पास हेयर ड्रायर नहीं है तो मैं आपको एक बहुत ही अच्छा तरीका बताता हूं जिससे आप अपने स्मार्टफोन को बहुत ही अच्छी तरीके से सुखा सकते हैं। दोस्तों, आप अपने स्मार्टफोन और बैटरी को कच्चे चावल में 10 से 12 घंटे के लिए रख कर अच्छी तरह से कच्चे चावल से ढक दीजिए। उसके बाद 10 से 12 घंटे के बाद आप अपने स्मार्टफोन और बैटरी को बाहर निकाल लीजिए। दोस्तों, ये जो कच्चे चावल होते हैं ये आप स्मार्टफोन में जो भी थोड़ा बहुत पानी अगर रह रहा होगा तो ये उसको अच्छी तरीके से सोख लेंगे। दोस्तों, इसके बाद जैसे 10 से 12 घंटे होंगे आप इनको निकाल लीजिए। उसके बाद सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड और बैटरी को अपने स्मार्टफोन में डाल दीजिए। दोस्तों, 90% चांस है, जी हाँ 90% चांस है कि आपका स्मार्टफोन चालू हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका स्मार्टफोन चालू हो जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कीजिए। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो को आप जरूर लाइक कीजिए। दोस्तों, इस वीडियो को आप हर जगह फैला दीजिए। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कीजिए, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और इसे हर जगह शेयर कर दीजिए अच्छी तरह से। और दोस्तों, इसी तरह से आप प्यार दिखाइए। और दोस्तों, इस चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बगल में घंटी का बटन आएगा उसको आप दबा दीजिए। दोस्तों, अगर आप इसको दबा देंगे तो मैं भी जो भी वीडियो दोस्तों आगे अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन दोस्तों आपको आपके यूट्यूब ऐप पे नोटिफिकेशन में आ जाएगा और आप वीडियो देख सकेंगे सबसे पहले। दोस्तों, इसी के साथ मिलते हैं एक नई वीडियो में। बाय बाय।